श्री राम। एक कश्मीर का पंडित था, उसने गाय का गोश्त खाया था। तो मैं उसे जवाब देना चाहता हूँ कि भारत भू की पावनता है, ममता की परिभाषा है धरातल की शुचिता, आंगन की अभिलाषा है प्रभात का पूजन, जिसका जन जन का आराधन है, जिसका रूप स्वरूप स्वयं है, गोकुल है, वृंदावन है, परिवारों का पोषण है, हर घर की भाग्य विधाता है। और पशु मत समझो इस गाय को, ये हर हिंदू की माता है। लेकिन देखो कश्मीर का पंडित कैसे डोल गया, बाभन का वंशज होकर बाबर की भाषा बोल गया। अरे काटजू शर्म न आई तुझको ये बतलाने में कि बड़ा मजा आया था तुझको मांस गाय का खाने में। अब फिर से तू खाएगा ये भी बड़ी शान से बोला है, फिर से तू खाएगा ये भी बड़ी शान से बोला है। कुल के पुस्त कलंकी तुझ पर खून हमारा खौला है। जो हिंदू गर्भ गौ माता की चीड़ फाड़ कर सकता है, वो अपनी निज माता का भी बलात्कार कर सकता है। जिसको गाय के टुकड़ों में प्रोटीन नजर आ सकती है, उसको अपनी बहनें भी रंगीन नजर आ सकती है। भूख लगे ज्यादा तो माँ की कमर काट के खा ले तू, फिर भी ना ये पेट भरे तो सुअर काट के खा ले तू। अरे गौ माता को खाया तू इंसान नहीं हो सकता है, कुछ भी हो तू हिंदू की संतान नहीं हो सकता है। अरे पंडित है, न्यायाधीश है, लेकिन तुझ में न्यायाधीश की बात नहीं, गौ माता के मूत्र बराबर भी तेरी औकात नहीं। जय श्री राम भाइयों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस